फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। तो देखिए, आज हमारे पास एक एफ&डी का टावर होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है। इसमें प्रॉब्लम यह है, इसमें सप्लाई आ रहा है लेकिन इसमें से कोई भी साउंड हमको सुनने को नहीं मिल रहा है। दूसरा साइड देखिए, यहाँ पर हमको 12 वोल्टेज देखने को मिलेगा, मतलब कि इसमें 12 वोल्टेज जा रहा होगा। यहाँ पर चेक कर लेते हैं, यहाँ पर भी हमको 12.28 वोल्टेज देखने को मिल रहा है, मतलब कि इसके आईसी में 12 वोल्टेज इन हो रहा है। देखिए यहाँ पर हमको 2.2 वोल्टेज देखने को मिल रहा है। तो देखिए, हम इसमें से इस साउंड आईसी को बढ़िया तरीके से बाहर निकाल दे। देखिए हमारे पास हम शोल्डर के सहायता से ही इसको कितना बढ़िया से देखिए निकाल दिए। अब देखिए हमारे पास सेम इसी नंबर का एक साउंड आईसी अवेलेबल है। देखिए हमारे पास सेम इसी नंबर का एक साउंड आईसी अवेलेबल है। हम आपको ऊपर बढ़िया से दिखाने का प्रयास करते हैं। देखिए सबसे पहले हम आपको इसका साउंड आईसी का नंबर दिखा देते हैं, किस नंबर का इसमें साउंड आईसी है। देखिए इसमें TAS 5342, देखिए TAS 5342 करके इसमें साउंड आईसी हमको देखने को मिल रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इसमें बढ़िया तरीक़े से नया वाला आईसी को देखिए माउंट कर दिए। देखिए इसमें कितना बारीकी तरीके से हम नया वाला आईसी को माउंट कर दिए। देखिए ऑलरेडी कनेक्ट हो चुका है। तो हम एक बार इसको यूट्यूब ओपन करेंगे। देखिए हम इसका हमारा यूट्यूब पहले से ही ओपन है। अब इसमें हम एक साउंड को प्ले करेंगे। देखिए इसका ये रहा साउंड आईसी। और देखिए जैसे ही हम इसमें साउंड आईसी को चेंज किए, इसमें देखिए साउंड आने लगा। और देखिए इसको हम कम करते हैं। देखिए ये काम भी हो रहा है। देखिए साउंड भी हमारा कम हो रहा है, साउंड भी हमारा फुल हो रहा है। और देखिए यहाँ से हम इसको बढ़ा रहे हैं तो साउंड भी बढ़ रहा है।